हाय दोस्तों, एक और वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आप देखेंगे कि हर्बल प्रिपरेशन फॉर कोल्ड एंड कफ। इसमें एक इलायची डालना है, 2 लवंग यूज़ करना है, 2 स्मॉल पीसेस ऑफ सिनेमन और 4 जिंजर के स्लाइस डालना है। इस तरीके से आपको इसको गर्म करना है 20 मिनट तक, ताकि जो भी इसके अंदर का कंटेंट है या जो अरक है वो पानी में उतर जाए। अच्छी तरह से उसको गर्म करना है और उसके बाद जब उसको बंद कर देंगे तो उसमें एक पिंच ग्रीन टी डालना है। ग्रीन टी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो जिससे आपको ताकत भी मिलेगी। और उसके बाद उसको थर्मोस्टेट में आप फिल करके रख दो और उसको हर 2 घंटे में